एनिमल नहीं है। यहाँ शिव तत्व में हम ही पशु हैं। जय हो। तो ये पशु का मतलब हमें गुरुजी ने वही बताया, आत्म तत्व समझ लेने का है। आत्मा है क्या चीज? गुरुजी ने बताया कि सच्चित आनंद वो ही आत्म तत्व है। तो हमें उसका अपनी बुद्धि, मति और आगे लेके प्रज्ञा से जान लेना चाहिए। और उसके कैसे जानना चाहिए वो भी गुरुजी ने बता दिया। शास्त्र को पकड़ो, शास्त्र को माइथोलॉजी मत बोलो, शास्त्र अपना ही है। हम हिंदू है उसका मतलब ही शास्त्र हमारा वेद। वेद से कोई और चीज है ही नहीं दुनिया में, राइट गुरुजी? फाइनल अथॉरिटी वेद, राइट। जो वेद में नहीं है वो कहाँ भी नहीं। तो ऐसी बातें हमें समझनी। जो ऐसे जो गुरुजी आते हैं, सदगुरु जी आते हैं, इनसे ये बातें समझकर, सुनकर हमें सीख लेना चाहिए। 10 मिनट के अंदर भी जो बताया है वो तो जिसको अपनी गति अच्छी करनी है उनके लिए तो ये पूरा सन्मार्ग दिखा दिया है। तो स्वामी जी नमस्कार और आपका बड़ा बड़ा आभार। थैंक यू। राइट। और आज एक और काफ़ी अच्छा अवसर है। स्वामी जी 4 से 7 बजे श्री राधा कृष्ण मंदिर में शिव कथा और रुद्राक्ष कथा पर प्रवचन करेंगे। सो श्री राधा कृष्ण टेम्पल एट बीचनाट, टुडे संडे October 23rd, 4 to 7, followed by Prasad, शिव कथा एंड रुद्राक्ष कथा बाय पूज्य गुरुजी श्री बटुक जी भाई व्यास। तो आप सभी अपने बंधु बांधवों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान और दिवाली के अवसर पर पॉजिटिव और स्पिरिचुअल लाइफ जीने का एक संदेश लेने के लिए आप पधारें। सभी का, सभी विश्व के श्रोतागणों का धन्यवाद। धन्यवाद, धन्यवाद स्वामी जी। और मुंद्रा जी आपका भी धन्यवाद, क्योंकि